क्या आपको मालूम है हवाई जहाज पर लाल, हरी और सफ़ेद लाइट्स क्यों होती है? अगर आपको नहीं पता तो चलिए हम आपको बताते हैं कि लाइट्स क्यों होती है। आपको बता दूं कि हवाई जहाज में लगी इन लाइट्स को नेविगेशन या पोजीशन लाइट कहा जाता है और हमेशा ये जलती रहती है। दरअसल इन लाइट्स को देखकर पायलट दूर से ही समझ जाता है कि सामने वाला हवाई जहाज किस डायरेक्शन में जा रहा है। चलो हम मान लेते कि अगर सामने से सिर्फ रेड लाइट दिखाई दे रही है तो इसका मतलब कि हवाई जहाज दाएं से बाएं की तरफ जा रहा है। अगर सामने से सिर्फ ग्रीन लाइट दिखाई दे रही है तो इसका मतलब है कि हवाई जहाज बाएं से दाएं की तरफ जा रहा है। अगर सामने लाल, हरी और सफ़ेद रंग की लाइट दिखाई दे तो इसका मतलब है कि हवाई जहाज आगे की ओर जा रहा है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट को जानने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।